नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। आज हम बात करेंगे कफ और खांसी के बचने के कारगर उपायों के बारे में। लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में लगे बेल आइकन को जरूर दबा देना ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। दोस्तों, कफ और कोल्ड एक ऐसी बीमारी है जो किसी को भी कभी भी हो सकती है। अगर आप सोचती हैं कि बीमारी सिर्फ सर्दियों में होती है तो आप गलत हैं। यह लोगों को आए दिन परेशान करती है। इसमें लोगों के मुंह में बार बार खांसी के जरिए कफ आता है जो कभी कभी तकलीफ दे भी होता है। कफ का आना अच्छी बात नहीं है क्योंकि जब यह सूख जाता है तो आपकी छाती में जाकर जमने लगता है जिसे निकालना बहुत मुश्किल हो जाता है। ऐसे में डॉक्टर सिर्फ ऑपरेशन के सहारे ही निकाल पाते हैं। आप दवाइयों के साथ सर्दी, एलर्जी और साइनस इन्फेक्शन के कारण खांसी का इलाज कर सकते हैं। बैक्टीरियल इन्फेक्शन को एंटीबायोटिक दवाइयों की आवश्यकता होगी। हालांकि जो लोग दवाइयों से बचना पसंद करते हैं, हम उनके लिए कुछ घरेलू उपाय लेकर आए हैं। कफ निकालने के लिए दोस्तों पानी ज़्यादा पीना चाहिए। जुकाम और कफ से परेशान लोगों को जितना हो सके लिक्विड डाइट लेना चाहिए। पानी खूब पिएं और तरल चीज़ें लेते रहें। कफ को आसानी से निकालने के लिए बेस्ट होगा आप गर्म पानी, सूप इनका सेवन करें। यह कफ को ढीला करने में मदद करते हैं। वहीं कैफीन और अल्कोहल का सेवन बिल्कुल भी ना करें क्योंकि इनसे यूरिन अधिक बनती है और शरीर का फ्लूइड कम हो जाता है। कफ के लिए कारगर है पुदीने का उपाय। भाप लेने से कफ आसानी से बाहर निकल जाता है। यह आपके शरीर को आराम देता है। वहीं अगर आप भाप के पानी में यूकेलिप्टस का तेल या पेपरमिंट ऑयल के 2 बूंदे डाल लें तो इससे कफ की जकड़न तेजी से खुल जाती है। यह अपने आप बाहर आने का रास्ता खोज लेती है। पेपरमिंट या पुदीना की पत्तियों को उनके उपचार गुणों के लिए अच्छी तरह से जाना जाता है। यह कफ निकालने का एक बेहतरीन उपाय है। पुदीना में मेंथोल ने गले की पीड़ा कम करता है और डेंगस्टेट के रूप में कार्य करता है जिससे बलगम को तोड़ने में मदद मिलती है। आप पुदीने की चाय या स्टीम बाथ के जरिए पुदीना वाष्प इनहेल करके इसके लाभों को प्राप्त कर सकते हैं। स्टीम बाथ करने के लिए 150 मिलीलीटर गर्म पानी में पेपरमिंट तेल के 3 या 4 बूंदों को डालें। अपने सिर पर एक तौलिया रखकर और सीधे पानी के ऊपर गहरी सांस लें। आपको जरूर फायदा मिलेगा। जब कफ की शिकायत हो तो ऐसे में ज़्यादा मसालेदार खाना या तला हुआ कुछ भी खाने से बचें। मसालेदार खाना आपके कफ को और बढ़ाने का काम करेगा जिससे तकलीफ बढ़ेगी। लहसुन और शहद का उपाय। 3 से 4 लहसुन के जवे लें, फिर उन्हें बारीक बारीक काट लें और लहसुन से मिलाकर खाना शुरू कर दें। रोजाना कोशिश करें दिन में 2 बार 1 चम्मच इस मिश्रण का सेवन करने की। शहद और दालचीनी और नींबू का उपाय। शहद, दालचीनी और नींबू को गुनगुना गर्म करके इसका सिरप बना लें। इसे पीने से इसको कफ आसानी से निकल जाएगा। इसके अलावा आप नियमित रूप से आंवले का सेवन करेंगे तो आपको और फायदा मिलेगा। अदरक और शहद का उपाय। कफ निकालने के उपाय में करने उपाय यह है कि अदरक और शहद का सेवन कीजिए। आयुर्वेद में अदरक और शहद के रोग निवारण के लिए एक औषधि का दर्जा दिया गया है। बहुत से घरेलू और आयुर्वेदिक उपायों में एक दवा के रूप में आज भी इस्तेमाल किया जाता है। अदरक के सेवन से सर्दी जुकाम में फायदा मिलता है और श्वसन प्रक्रिया ठीक हो जाती है। 100 ग्राम अदरक को कूट लें और 2 से 3 चम्मच शहद से मिला लें। इस पेस्ट को 2-2 चम्मच दिन में 2 बार लें। आपकी समस्या दूर हो जाएगी। जब भी कभी आपका शरीर कफ का शिकार हो जाए तो आप इन उपायों को अपनाएं तो आपको बहुत फायदा मिलेगा और आप इस समस्या से बच जाएंगे। तो दोस्तों, ये थी कफ और खांसी के घरेलू उपायों के बारे में जानकारी। अगले वीडियो में फिर मिलता है एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।